दोस्तों इस बंदे ने अंडे से चिड़िया का बच्चा को निकाल कर अपने हाथों से निकाला और इससे एक दिन हो चुका है। इस बंदे ने चारा पानी खिला रहा है। दूसरे दिन हो चुके हैं, दूसरे दिन भी चारा खिला रहा है। थोड़ा सा बड़ा हुआ है। चिड़िया के बच्चे ने दोनों आंखों से तो नहीं देख सकता, दोनों आंखें नहीं निकले हैं। 6 दिन के बाद चिड़िया का बच्चे को चारा खिला रहा है। तो इस बंदे के लिए एक लाइक कर देना। 14 दिन के बाद चिड़िया का बच्चा थोड़ा पंख भी निकल चुका है, उड़ने लायक नहीं है। 19 दिन के बाद चारा खिला रहा है इस बंदे ने। बहुत मेहनत किया इस बंदे ने इस वीडियो को बनाने के लिए, तो एक लाइक जरूर कर देना। 26 दिन हो चुका है, चिड़िया अभी उड़ने लायक में है। इस बंदे ने इस चिड़िया को बहुत छोटे से बड़ा किया और बहुत प्यार किया। नेक्स्ट वीडियो पर मिलते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।